तो 90% लोग खांसी से छुटकारा पाने के लिए आयुर्वेद पर क्यों भरोसा करते हैं? चलो पता करते हैं। सर्दी आ गई है और इसके साथ ही खांसी कफ का मौसम भी। लेकिन फिक्र मत करो, वह कि आयुर्वेद आपके किचन से ही आसान उपाय लेकर आता है। सबसे पहले लाजवंती यानी छुई मुई के पौधे की जड़ को तुलसी के पत्तों के साथ मिलाकर पीस लें और शहद के साथ चाटें, या फिर इसकी जड़ को गले में माला की तरह पहन लें और खांसी को गायब होते देखें। अगला, गर्म पानी में नमक डालकर गरारे करें, तुरंत राहत। तुलसी की पत्तियां आपकी चाय में या फिर काढ़ा बनाकर पीने से कमाल कर सकती हैं। अदरक को गर्म पानी में डालकर काली मिर्च और शहद के साथ पिएं। ये तो रामबाण इलाज है। और हां, हल्दी वाला दूध और गर्म पानी में शहद के साथ चुटकी भर दालचीनी भी मत भूलिए। अंत में कपूर या विक्स के साथ स्टीम लें, फटाफट आराम की गारंटी। इन आयुर्वेदिक नुस्खों से स्वस्थ रहें और सर्दी की तकलीफों को अलविदा कहें।